2 मिनट रुक, पहले टीम बना ले। रे गोलुआ तू किधर रहेगा? हम सूरजवा के टीम में रहेंगे। ठीक है, रेडी? हाँ रेडी। कबड्डी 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 अरे अकेले आओ ना, 3 को काहे आता है? पकड़ना साला, गोल पकड़ना। आने रे, धर धर टंगली धर। ए सूरजवा आउट हो गेलो। सूरजवा तू साइड हो जा। साला बेईमानी करता है, हम नहीं खेलेंगे। रे सूरजवा पप्पा के बुला ले। बुला ले बेटा, बुला ले। हम किसी के बाप से नहीं डरते हैं, समझा? पप्पा को बुलाएगा पगला। A few inches later. रे सूरजवा कौन बेईमानी किया है बताता, हम अभी उसका लीवर पंचर कर देंगे। साला तू मेरा लीवर पंचर करेगा ना तो हम तुम्हारा किडनी पंचर कर देंगे, समझा कि नहीं पगला?